भोला बंदर और चीकू चिट्टी मंदिर से लौटते हुए हंस रहे थे, खेलते कूदते चल रहे थे। सड़क के किनारे हरियाली थी, सूरज की हल्की किरणें उनकी पीठ पर पड़ रही थीं। चीकू बोली, भोला आज तो मजा ही आ गया। भोला हंसकर बोला, और क्या, तू अब डरती नहीं। सीढ़ियां भी खुद चढ़ गई। उधर मंदिर के पास बैठा विश्वास पंडित शेर मुस्कुराता रहा और मन में बोला, अब असली परीक्षा कल से शुरू होगी। उसने दूर जाते चीकू और भोला को देखा और मन में बस इतना कहा, अब देखना यह है कि चीकू अपने इस आत्मविश्वास को कैसे संभालता है। अगली सुबह जंगल में सुनहरी किरणें फैल चुकी थीं और हवा में एक अजीब सी ताजगी थी। इस दिन जंगल के लिए सब कुछ सामान्य था, पर चीकू के लिए वो सुबह कुछ और ही थी। अब वो पहले वाली छोटी डरी हुई छींटी नहीं थी। अब वो चीकू चिट्टी थी, जिसने मंदिर की ऊंचाई पर चढ़कर दिखाया था। जंगल में हर कोई उसी की बातें कर रहा था। जो जानवर कभी उससे बात तक नहीं करते थे, आज दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे थे। चीकू को यह सब थोड़ा अजीब तो लगा, लेकिन मन ही मन अच्छा भी। उसे लगा, शायद अब सब बदल रहा है। अब चीकू के चारों तरफ नए चेहरे थे, नए दोस्त, नई बातें, और हर कोई उसे ध्यान से सुन रहा था। भोला चुपचाप खड़ा था, जो बहुत कुछ कहती थी। एक दिन चीकू भोला के पास आई और बोली, भोला मंदिर चले। भोला एक पेड़ के नीचे कुछ काम कर रहा था। बस ये काम पूरा कर लूं, फिर चलते हैं। चीकू ने धीरे से कहा, ठीक है, और चुपचाप पीछे हट गई। कुछ और जानवर आए और बोले, हम मंदिर जा रहे हैं, चलेगा चीकू। चीकू ने एक पल सोचा, फिर कहा, हाँ चलो, और वो उनके साथ निकल गया, बिना भोला को कुछ बताए। भोला ने काम खत्म किया और मंदिर की ओर चल पड़ा। रास्ते में वही जानवर मिल गए जिनके साथ चीकू गया था। भोला ने गुस्से में पूछा, जब साथ नहीं चल सकते थे तो बुलाया ही क्यों। जानवर डर गए और बोले, वो बहुत धीरे चलता है, अगर उसके साथ चलेंगे तो देर हो जाएगी। भोला चुप रहा, लेकिन उसकी आंखों में बहुत कुछ था। वो मंदिर की ओर दौड़ा और देखा, चीकू थका हुआ था, कांपते पैरों से सीढ़ियां चढ़ रहा था। हर कदम उसके लिए भारी था, लेकिन फिर भी वो रुक नहीं रहा था। मंदिर के दरवाजे पर पंडित विश्वास शेर खड़ा था। उसने भोला की आंखों में देखा और बोला, लगता है चीकू से नाराज हो, क्या हुआ। भोला बोला, मैं दोस्त हूं या हमेशा उसका सहारा बनता रहूं। शेर ने मुस्कुराकर कहा, जिसे कभी किसी ने कुछ अच्छा नहीं कहा, अगर उसे अचानक सब कुछ मिल जाए तो थोड़ा बहक जाना भी समझदारी की परीक्षा है। उसने नीचे देखा और दौड़ पड़ा चीकू की ओर। वो उसके पास गया, उसका छोटा सा हाथ थामा और कहा, चल, मैं हूं ना। चीकू ने उसकी ओर देखा, थकी आंखों से, लेकिन उनमें एक चमक थी, दोस्त को वापस पा लेने की। रास्ते में चीकू ने धीरे से कहा, माफ करना भोला, मुझसे भी गलती हो गई थी। भोला मुस्कुराया और बोला, गलती दोस्ती में दीवार नहीं बनती, पुल बनती है, जो दिल जोड़ती है। दोनों साथ मुस्कुराते हुए लौटे, क्योंकि सच्ची दोस्ती में नाराजगी टिकती नहीं, वहां बस समझदारी, माफी और साथ होता है। सच्चा दोस्त वो होता है जो आपकी गलती में भी आपका साथ न छोड़े।